कांग्रेस कार्यकर्ता सम्मेलन में सैकड़ों कार्यकर्ता हुए शामिल। नेताओं ने एकजुटता का पाठ पढ़ाया। आज उज्जैन में कांग्रेस कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष द्वारा प्रदेश सरकार पर हमला बोलते हुए सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान किया गया। मध्य प्रदेश कांग्रेस का प्रभारी बनने के बाद हरीश चौधरी ने प्रदेश का दौरा कर कार्यकर्ता सम्मेलन के जरिए कार्यकर्ताओं की नब्ज टटोली। इसी क्रम में वे आज प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के साथ उज्जैन पहुंचे और कार्यकर्ता सम्मेलन में शामिल हुए। इसके पहले जगह जगह मंचों से नेताओं का स्वागत किया गया। सम्मेलन में जिले की सभी 7 विधानसभा क्षेत्र से बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान प्रदेश प्रभारी हरीश चौधरी एवं प्रदेशाध्यक्ष जीतू पटवारी ने कार्यकर्ताओं का एकजुटता का पाठ पढ़ाते हुए प्रदेश सरकार के खिलाफ सड़क पर उतरकर आंदोलन करने की बात कही। सम्मेलन में शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष मुकेश भाटी, विधायक महेश परमार, दिलीप जैन बोस और शहर महिला कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष सोनिया ठाकुर सहित अन्य नेता भी शामिल हुए। मीडिया के साथ बातचीत में जीतू पटवारी ने प्रदेश सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि आज पूरे प्रदेश में भ्रष्टाचार और माफिया राज चल रहा है, जिसके खिलाफ कांग्रेस सड़क पर उतरकर प्रदेश सरकार को जगाने का काम कर रही है। जैसा कि संगठन संघर्ष पर्व का पूरा आइडिया आदरणीय प्रभारी जी ने आपके सामने रखा है, मैं आग्रह करना चाहता हूं कि महाकाल की ये पावन नगरी है, जहां मैंने जैसा अपने भाषण में कहा कि जो दिखने वाला और न दिखने वाला जो जीव है, वस्तु है, जो हर तरह का संसार और सृष्टि में जो तत्व है वो महाकाल से बचा हुआ नहीं है। महाकाल ही सृष्टि है। हम सौभाग्यशाली है कि हमारा इस नगरी में आज आगमन भी हुआ और मैं ज़्यादा सौभाग्यशाली हूँ कि मेरे परिवार के लोगों के बीच में बार बार आने का अवसर मिलता है। पर उज्जैन की जनता का सौभाग्य बढ़ा तब जब यहाँ के मुख्यमंत्री, यहाँ का विधायक मुख्यमंत्री बना। स्वाभाविक है, एक शहर को अच्छा लगता है। एक साल उज्जैन में मुख्यमंत्री बनने के बाद किस तरह का क्राइम बढ़ा है, अद्भुत है, अकल्पनीय है। मुख्यमंत्री का यहाँ बनना जनता के हित में नहीं हुआ, अहित में हो गया। इस तरह का वातावरण उज्जैन में देखने को मिलता है। अभी किसान आए थे, एक मुद्दा था कि ज़मीन अधिग्रहण किए बिना अगर कंक्रीट का जंगल उस पर बनाओगे तो आखिर किसान भी इंसान है। हमारे शहर का विधायक मुख्यमंत्री बनने के बाद इतनी अद्भुत अकल्पनीय तांडव हो रहा है, तो ये निंदा का विषय है और कांग्रेस पार्टी उन किसानों की उनके साथ मिल के लड़ाई लड़ेगी। ये कांग्रेस का कार्यकर्ता सम्मेलन है। इसमें हमारे राष्ट्रीय महासचिव और मध्य प्रदेश के प्रभारी चौधरी जी और जीतू पटवारी जी और उमंग सिंगार जी और हमारे प्रभारी एक और हैं, वो संजय दत्त जी, सभी लोग यहाँ पर आए हैं और कांग्रेस को मजबूत करने और कांग्रेस एक साथ मिलकर काम करे और दूसरा कार्यकर्ताओं ने एक होके बीजेपी भारतीय जनता पार्टी का विरोध करे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने पूरे उज्जैन जिले के अंदर हाहू मचा रखी है। इस संदर्भ में सभी कांग्रेस के कार्यकर्ता एकत्रित हो रहे हैं और नेताओं ने चाहते हैं कि यहाँ से श्री गणेश करें ताकि पूरे मध्य प्रदेश के अंदर वातावरण बने। आज हमारे प्रदेश के यशस्वी अध्यक्ष और प्रभारी कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करने के लिए उज्जैन पधारे थे। प्रदेश की जो भ्रष्ट निकम्मी सरकार है उसके खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, किसानों की जो लागत है, मूल्य है, उसकी वृद्धि के लिए कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता आज सड़क से लेकर सदन तक इस निकम्मी सरकार के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर रहा है। आज हमारे प्रदेश के प्रभारी चौधरी जी, हरीश चौधरी जी, प्रदेश के जाबाज अध्यक्ष जीतू पटवारी जी, हमारे सह प्रभारी ऑल इंडिया कांग्रेस के सचिव और सभी वरिष्ठ जन आज उज्जैन पधारे थे, कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित किया।